लड़की जो दुनिया से सबसे अलग है, इसे जो भी करने को कहा जाता है वही करती है। राजकुमार ने उसे रोका तो वही जाम हो गई। दौड़ते हुए ड्रम के ऊपर छलांग लगाया, क्योंकि जब लड़की छोटी थी तो एक परी ने इस पर जादू कर दिया और कहा कि बहुत आज्ञाकारी लड़की बनेगी। उस समय लड़की की माँ और चाची ने मामूली बात समझी, लेकिन जब लड़की थोड़ी थोड़ी बड़ी होने लगी तो उसे जादू की वजह से बहुत परेशानियां झेलनी पड़ रही थी। लड़की कमरे में पढ़ाई कर रही होती है, माँ के द्वारा बुलाने पर पल में लड़की नीचे चली जाती है। खाने को कोई कहता तो पागलों की तरह खाने लगती है। माँ का अंतिम समय चल रहा होता है तो माँ इस परेशानी को किसी को न बताने